रखे पूरे 50,000। बच्चा रहता है, माँ कहती है बेटी सो जा नहीं तो गब्बर से आ जाएगा। हमको कुछ नहीं पता। कितने आदमी थे? सरकार 2 आदमी थे। 2 और 2 थे, तुम 3 भी लौट के आ गए। क्या समझ के आए थे? सरदार बड़ा खुश होगा, शाबाशी देगा क्या? इसकी सजा मिलेगी, बराबर मिलेगी। अरे ओ सांबा, कितने इनाम पर सरकार ने रखे? पूरे 50,000 ना, पूरे 50,000। अरे यहाँ से 50 दूर तक बचाना है। बच्चा रहता है, माँ कहती है बेटी सो जा नहीं तो गब्बर सिंह आ जाएगा। और ये 3 हरामजादे गब्बर सिंह का नाम पूरा मिट्टी में मिला दिया। इसको सजा मिलेगी, बराबर मिलेगी। कितनी गोली है पिस्तौल के अंदर? कितनी गोली है? 6 गोली। अब हम उसको ऊपर उड़ाएंगे। अब गोली कहाँ है? हमको कुछ नहीं पता। हमको कुछ नहीं पता।